स्टूडेंट स्टूडेंट जिदा पहला भाग किया एडमिशन ऑफ पार्टनरशिप ना हम इसे अगला चैप्टर शुरू है रिटायरमेंट एंड डेथ ऑफ पार्टनर के मतलब क्या जी पहला जिदा की सी साडे कोल मतलब दो पार्टनर होंगे ए ते बी तीन दो दी रेशो सी नवा पार्टनर आंदा हुंदा सीगा सी ठीक ना तो दो तो तीन पार्टनर हो जाते हुण की है जी हुण की है कि मान लो साडे कोल तीन पार्टनर आ ए बी सी ठीक है रेशो हैगी उन्हां दी 3:1 दी ते उन्हां विचों मान लो जी जिहड़ा साडे कोल सी पार्टनर आ ओह रिटायर हो गया ओह की हो गया जी रिटायर हो गया तां किन्ना शेयर सी 1/6 हुण जी साडे कोल जिहड़ी रिटायरमेंट जदों पार्टनर मतलब जांदा आ उदों आपां की करदे आ ठीक ना ਤਾਂ ਬੇਟਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਜੀ ਉਹ ਤਿੰਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਜੀ ਨਿਊ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਸ਼ੇਅਰਿੰਗ ਰੇਸ਼ੋ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨਾ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੀ ਆਪਾਂ ਫਿਰ ਕੀ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ ਜੀ ਰਿਵੈਲੂਏਸ਼ਨ ਅਕਾਊਂਟ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਫਿਰ ਜੀ ਤੀਜੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਕੈਪੀਟਲ ਅਕਾਊਂਟ ਚੌਥੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਬੇਟਾ ਕੀ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ ਜੀ ਆਪਾਂ ਬੈਲੈਂਸ ਸ਼ੀਟ ਠੀਕ ਨਾ ਕੈਪੀਟਲ ਅਕਾਊਂਟ ਰਿਵੈਲੂਏਸ਼ਨ ਕੈਪੀਟਲ ਅਕਾਊਂਟ ਬੈਲੈਂਸ ਸ਼ੀਟ ਬੇਟਾ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਿਰਫ ਕੈਪੀਟਲ ਅਕਾਊਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾੜੀ ਜਿਹੀ ਚੇਂਜ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਠੀਕ ਨਾ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਹੈਗਾ ਕਿ ਨਿਊ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਸ਼ੇਅਰਿੰਗ ਰੇਸ਼ੋ ਕਿੱਦਾਂ ਫਾਈਂਡ ਕਰਨਾ ਹੈ ਠੀਕ ਨਾ ਜਿਹੜੀ ਬੁੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈਗੇ ਨਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਦੇ ਲਗਭਗ ਸਾਰੇ ਕੁਐਸਚਨ ਕਰ ਦੇਣੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੇ ਕੋਈ ਰਹਿ ਗਿਆ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਓ ਜਿੱਦਾਂ ਬੇਟਾ ਫਸਟ ਨੰਬਰ ਤੇ ਕੁਐਸਚਨ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਹੋਣਾ ਜੀ ਮੰਨ ਲਓ ਏ ਬੀ ਸੀ ਪਾਰਟਨਰ ਏ ਬੀ ਸੀ ਪਾਰਟਨਰ ਰੇਸ਼ੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਹੈ ਜੀ 3:1 ਦਾ 3:1 ਦਾ ਉਹ ਮੰਨ ਲਓ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਸੀ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਰਿਟਾਇਰ ਸੀ ਦਾ ਸ਼ੇਅਰ ਕਿੰਨਾ ਸੀਗਾ 1/6 ਕਿੰਨਾ ਜੀ 1/6 ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਇਆ ਨੈਚੁਰਲੀ ਬੇਟਾ ਉਹਦਾ ਸ਼ੇਅਰ ਕਿੰਨੇ ਲੈ ਲੈਣਾ ਏ ਤੇ ਬੀ ਨੇ ਲੈ ਲੈਣਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਇਆ ਆ ਉਹਦਾ ਸ਼ੇਅਰ ਏ ਤੇ ਬੀ ਨੇ 2:1 ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੇਕ ਓਵਰ ਕਰ ਲਿਆ ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਸ਼ੇਅਰ ਵਾ ਉਹ ਕਹਿ ਜੀ ਏ ਤੇ ਬੀ ਨੇ ਟੇਕ ਓਵਰ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀ ਤੇ ਚੱਲ ਗਿਆ ਹੁਣ ਕਿੰਨੇ ਵਿੱਚ ਵੰਡ ਹੋਣਾ ਏ ਤੇ ਬੀ ਵਿੱਚ ਵੰਡ ਹੋਣਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਖਣਾ ਆ ਏ ਗੈਟਸ ਫਰੋਮ ਸੀ ਏ ਨੇ ਸੀ ਤੋਂ ਕਿੰਨਾ ਲਿਆ ਜਿੰਨਾ ਉਹਦਾ ਸ਼ੇਅਰ ਸੀਗਾ ਉਹਦਾ 2/3 ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਟੇਕ ਓਵਰ ਕਰਨਾ ਜੀ ਕਿੰਨਾ ਜੀ 2/18 ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੀ ਗੈਟਸ ਫਰੋਮ ਸੀ 1/6 ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਸ਼ੇਅਰ ਸੀਗਾ 1/6 ਉਹਦਾ 1/3 ਬੀ ਨੇ ਲੈ ਲਿਆ ਮਤਲਬ 1/18 ਹੁਣ ਬੇਟਾ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਿਊ ਸ਼ੇਅਰ ਕੱਢ ਦੇਣਾ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਨਾ ਜੀ ਏਜ ਨਿਊ ਸ਼ੇਅਰ ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ ਜਿੰਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਸੀ ਉਹਦਾ 3/6 ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਿੰਨਾ ਜੀ 2/18 ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰ ਲਓ ਜੀ ਐਲ ਸੀ ਐਮ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਆ ਜਾਣਾ ਜੀ 18 ਇਹ ਕਿੰਨਾ ਜੀ 3+9+2 ਕਿੰਨਾ ਜੀ 11/18 ਇੱਦਾਂ ਜੀ ਬੀਜ ਨਿਊ ਸ਼ੇਅਰ ਕਿੱਦਾਂ ਆ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ 2/6 ਸੀ ਅਤੇ ਫਿਰ ਕਿੰਨਾ ਐਡ ਹੋ ਜਾਣਾ 1/18 ਉਹੀ ਤਾਂ ਬੇਟਾ 6 ਤੇ 18 ਦਾ ਫਿਰ ਐਲ ਸੀ ਐਮ ਕਰ ਲੈਣਾ 6 6 6 ਤੇ 18 6 ਦੀਆਂ 18 ਆ ਜਾਣਾ ਠੀਕ ਨਾ ਅਤੇ ਉਹੀ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਨਾ ਜੀ ਆਪਾਂ 18 ਨੂੰ 6 ਨਾਲ ਡਿਵਾਈਡ ਕੀਤਾ 3 ਨੂੰ 2 ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ ਜੀ 6 ਇੱਦਾਂ 18 ਕਿਤੇ 1 ਨੂੰ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕੀਤਾ 7/18 ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿਹਾ ਜੀ ਏ ਅਤੇ ਬੀ ਦਾ ਨਿਊ ਰੇਸ਼ੋ ਆ ਜਾਣਾ ਹੈਗਾ 11/7 ਦਾ ਆ ਕਿਉਂਕਿ 11/18 ਹੈ ਅਤੇ 12/18 ਆ ਠੀਕ ਨਾ ਔਰ ਬੇਟਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੈਕਰੀਫਾਈ ਰੇਸ਼ੋ ਕੱਢਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਨਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਕੱਢਣੀ ਪੈਣੀ ਆ ਗੇਨਿੰਗ ਰੇਸ਼ੋ ਕਿਹਾ ਜੀ ਕਰਕੇ ਉਹ ਜਾ ਰਿਹਾ ਨਾ ਉਹਦਾ ਸ਼ੇਅਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗੇਨ ਕਰ ਲੈਣਾ ਠੀਕ ਨਾ ਔਰ ਗੇਨਿੰਗ ਰੇਸ਼ੋ ਦਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਹੁੰਦਾ ਬੇਟਾ ਨਿਊ ਰੇਸ਼ੋ ਮਾਈਨਸ ਓਲਡ ਰੇਸ਼ੋ ਜਿੱਦਾਂ ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਆਪਾਂ ਏ ਦਾ ਕੱਢਣਾ ਹੈ ਉਹਦਾ ਕਿੰਨਾ ਆਉਣਾ ਜੀ ਨਿਊ ਰੇਸ਼ੋ ਹੈਗੀ 11/18 ਮਾਈਨਸ ਓਲਡ ਕਿੰਨੀ ਸੀਗੀ ਜੀ 3/6 ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਕਿੰਨਾ ਜੀ 3/6 ਕਰ ਦਿਓ ਜੀ ਸੋਲਵ ਐਲ ਸੀ ਐਮ ਕਿੰਨਾ ਆਉਣਾ 18 11 ਮਾਈਨਸ 3 3 9 2/18 ਇੱਦਾਂ ਜੀ ਬੀ ਦਾ ਆ ਜਾਓ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਬੀ ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਆਉਣਾ ਜੀ 7/18 ਮਾਈਨਸ 2/6 ਫਿਰ ਐਲ ਸੀ ਐਮ 18 ਆ ਗਿਆ ਜੀ 7 ਮਾਈਨਸ ਕਿੰਨਾ ਆਉਣਾ ਜੀ 3 × 6 1/18 ਉਹੀ ਬੇਟਾ 2:1 ਦਾ ਗੇਨਿੰਗ ਰੇਸ਼ੋ ਆ ਜਾਣਾ ਕਿੰਨੇ ਰੇਸ਼ੋ ਆ ਜਾਣਾ 2:1 ਦਾ ਗੇਨਿੰਗ ਰੇਸ਼ੋ
ठीक है ना। ये बेटा सी कि जो पार्टनर रिटायर होया ना उसका शेयर दस्या है कि शेयर ए ते बी ने किदा टेक ओवर किया, ठीक है ना। इसे तरह बेटा है अगला सवाल, जे मतलब सू सिंपल नहीं क्यों कि आप पार्टनर रिटायर हो गया, ठीक है ना। जिदा मतलब फॉर एग्जाम्पल की है जी, ए बी सी, ठीक है, क्या जी इन्हों का रेशियो है 3:1 का, किन्ने का है जी 3:1 का। उन्हें सिंपल बस इन्नी गल कही कि जोड़ा सी से वो की हो गया जी रिटायर हो गया, ठीक है। जिदा वो सू दसा जो सी रिटायर हो गया वह शेयर ए ते बी ने जिदा दसिया दो एक जो टेक ओवर कर लिया, लेकिन इतने गल सिर्फ किन्नी कही गई है कि जोड़ा सी आ जी रिटायर हो गया। जे बेटा इन्नी गल कही गई है ना तो तुम एज ए डिफॉल्ट अपने को ले लेना जोड़ा सी हो गया रिटायर एदा शेयर ए ते बी ने, जे कुछ ना कहो सिंपल इन्नी गल कही हो सी रिटायर हो गया एदा शेयर ए ते बी ने जोड़ा इन्हों का शेयर हैगा है ना किदा जी 3:2 का आ, तो बेटा 3:2 भी टेक ओवर कर लेना जे नहीं दिता होगा, ठीक है ना। जे उही मतलब बी रिटायर होया हुंदा जिहड़ा बी दा शेयर सी ए ते सी ने 3:1 टेक ओवर कर लेना सीगा। जे यही मतलब ए रिटायर होया हुंदा ए दा शेयर बी ते सी ने कच टेक ओवर कर लेना सीगा 2:1 दे विच, जे मतलब नहीं नहीं दिता है कच टेक ओवर कीता, ठीक है ना। और बाकी बेटा उही आ किस तरह जी, पहले नंबर ते जी हुण सी रिटायर हो गया, ए गैट्स फ्रॉम सी किन्ना जी 1/6 / 3/5 किन्ना जी 3/30। उस तो बाद जी बी गैट्स फ्रॉम सी 1/6 / 2/5 2/30, ठीक है, किन्ना जी 2/30। तो फिर कर दो जी उस तो बाद जी क्या जी एज न्यू शेयर, ठीक है, किन्ना है जी ए का न्यू शेयर किन्ना आना जी, पहला से 3/6 + 3/30 होर ऐड कर दो, एलसीएम बेटा 30 आ जाना है, ठीक है ना जी, 5 × 3 = 15, 15 × 3 = 18, मतलब किन्ना आ गया जी 18/30, ठीक है ना। जरा कटना कट भी सकते हो किन्ना जी ए 6 × 3 = 18, 6 × 5 = 30, 3/5। इदा जी बीज न्यू शेयर किन्ना जी, पहला सी 2/6 जमा होर किन्ना मिल गया जी 2/30, इन्हों का भी एलसीएम किन्ना आना जी 30, 5 × 2 = 10, 10 × 2 = 12, उही किन्ना जी 12/30, इनू कर लो 6 × 2 = 12, 6 × 5 = 30, उही बेटा आ गया जिहड़ा साडे कोल ए ते बी दा सीगा किन्ना जी 3/5 / 2/5, मतलब 3:2 दा नवां रेशो आ गया, किन्ना आ गया जी 3:2 दा नवां रेशो। ए बेटा उस टाइम होना है जदों तुहानू कहा जी नवे पार्टनर दा जिहड़े रिटायर होया ना उहदा दस्सिया नहीं होना किच टेक ओवर कीता, तां जिहड़े पार्टनर बच गए है ना जिहड़ा उहनां दा शेयर उच्च टेक ओवर कर लेना बेटा इदां, ठीक है ना। उस तो बाद बेटा इदां ही इहदे विच हैगा आ कि जे मान लो एक तो ज्यादा पार्टनर रिटायर होए हुण, जिदां मान लो फॉर एग्जाम्पल आ साडे कोल हुण, उह वी इदां ही आ की आ जी ए बी सी डी आ जी मान लो पार्टनर, ठीक है, ए वाले पार्टनर रेशो किन्ने दा आया 4:3:2:1 दा जी, चार पार्टनर सीगे रेशो किन्ने दा सीगा 4:3:2:1 दा। ओह मान लो कह दिंदा आ कि जेडे है ना मतलब क्या जी बी एंड डी आ ओह की हो गए जी रिटायर हो गए, की हो गए जी रिटायर, ठीक है। इहदा मतलब जेड़ा बी दा शेयर आ बी दा 3/10 सीगा, डी का किन्ना सीगा 1/10, दोनों रिटायर हो गए। जेड़ा बेटा दोनों का शेयर होना है ना वो किने टेक ओवर कर लेना है जी, जेड़े बच गए आ ए ते सॉरी बी ते डी टेक बी ते बी ते डी रिटायर हो गया, ठीक है जी। वह क्या जी ए ते सी ने जेड़ा उन्हों का शेयर बचिया, शेयर किन्ना बचिया जी 4:2 का, किन्ने का 4:2 का, 4:2 च टेक ओवर कर लेना, ठीक है ना। हुण इहनां दा किन्ना शेयर बणदा आ, इह बणदा आ जोड़ के किन्ना दोनों का किन्ना बन गया 4/10, ठीक है ना। तुसीं सिंपल लिख सकदे हो पहला क्या जी ए गैट्स फ्रॉम कितों जी बी एंड डी, बी ते डी तो किन्ना लिया जिन्ना उहनां दा शेयर सी 4/10 × 4/6, ठीक है ना। इहनूं सोल्व कर दो जी किन्ना आना जी, ये आ गया 2 ते किन्ना आ गया जी 3 गुणा कर दो जी किन्ना जी 8/30,
अगले अगले का कि जी बी गैट्स फ्रॉम बी एंड डी, सॉरी सी है जी, रह गया सी ने बी ते डी तो लेना, किन्ना है जी चार वटा दस दा किन्ना है जी ओ दो वटा छे, ये भी कर दो जी एक वटा तीन मतलब किन्ना है जी चार वटा ती, ओही बेटा फिर कट देना ए दा न्यू किन्ना ना पहला दा किन्ना सी चार वटा दस, ठीक है जी, और प्लस किन्ना है जी अठ वटा ती, ठीक ना, इस चीज सोल्व कर लो जी, एलसीएम आ जाना है ती बारह प्लस अठ किन्ना आना जी ये साढ़े को भी वटा ती कट हो गया जी, किन्ना दो वटा तीन, इदे अगे आ जाओ जी सीज न्यू शेयर कि आना जी पहला तो किन्ना सी बेटा दो वटा दस, ठीक है जी, तो प्लस उन्होंने किन्ना मिले जी चार वटा ती, ए भी एलसीएम ती आ जाना है ती नू दस ना टुट के तीन छे प्लस चार किन्ना जी दस वटा ती कट के किन्ना आना जी एक वटा, यानी कि जो न्यू शेयर आ जाना ए ते सी दा दो एक दा आ जाना, किन्ने दा आ जाना जी दो एक दा आ जाना, ठीक है ना, ए सीगा बेटा मान लो जे कोई पार्टनर एक तो ज्यादा रिटायर हुई है, ठीक है ना, मतलब बेटा दस्या होना कि जो रिटायर होया उसका शेयर उन्हें कितना टेक ओवर कर लिया उस हिसाब से, ठीक है ना, और एक के नाल दे सवाल सानू इस तरह होना है, क्या जी जिद में सानू क्या जी उन्हें इनडायरेक्टली दिता होना उसका शेयर कितना टेक ओवर किया, किस तरह जी देखो बेटा जिदा है साडे कोल क्या है जी ए बी सी, ठीक है तीन पार्टनर आ तीन दो एक का रेशो आ, ठीक है, वह कहता कि जेड़ा सी रिटायर होया ना हो जी सी रिटायर होया शेयर किन्ना सी एक वटा छे, ठीक है, जेड़ा रिटायर होया उन्हें अपना शेयर सोल्ड कर दिता, ठीक है, किन्ने का सोल्ड कर दिता जी अपना शेयर सोल्ड कर दिता, मान लो जी उन्हें दस हजार का सोल्ड किया, किन्ने का किया जी दस हजार रुपया, यानी कि अपना शेयर उन्हें दस हजार का किन्ने बेच दिता जी ए ते बी नू, ठीक ना, किस तरह जी जेड़ा उन्हें ए ते बी नू अपना शेयर बेचिया आ ए ते बी नू बेटा ए तो लिया हैगा उन्हें मान लो जी ए तो लिया हैगा उन्हें अठ हजार रुपया और बी तो लिया हैगा उन्हें दो हजार, ए तो कितना लिया जी अठ हजार, बी तो लिया उन्हें कितना जी दो हजार, तो बेटा ऑटोमैटिकली जेड़ा इहदा शेयर वा ना जेदे विच उन्हें बेचिया इन्ने इन्ने पैसे च बेचिया तो इस रेशो दे विच ही उहदा शेयर टेक ओवर कर लेना चार एक दे, ठीक ना, बाकी जिदा करते हैं मान थोड़े दस ना बाकी आपे करो कि जिदा क्या लिख देना ए गैट्स फ्रॉम सी कि जिन्ना का शेयर से एक वटा छे का चार वटा पांच चार वटा ती बी गैट्स फ्रॉम सी एक वटा छे का एक वटा पांच किन्ना जी एक वटा ती, ठीक है किन्ना है जी एक बटा ती, बस ओकी बाकी एद जोड़ देना वो शेयर वह जोड़ देना न्यू शेयर कर, ठीक है ना, और कई वेले की दिता होना बेटा सू सीधा न्यू रेशो दिता होना तो गेनिंग रेशो कढ़ना सीधा जिदा मतलब फॉर एग्जाम्पल क्या जी ए बी सी, ठीक है जी शेयर किन्ना है जी इन्हों का तीन दो एक का किन्ने का जी तीन दो एक का, ठीक है हुण मान लो जी कहिंदा सी रिटायर हो गया आ, ठीक है सी तो बाद जेड़ा ए ते बी दा या की कह सकदा जी ओ फ्यूचर रेशो भी कह सकदा या ते न्यू रेशो भी कह सकदा, की कह सकदा जी फ्यूचर रेशो भी कह सकदा ते न्यू रेशो भी कह सकदा, ते जेड़ा ए ते बी दा फ्यूचर रेशो आ, ठीक है जी ओ किन्ने दा हैगा जी ओ हैगा जी उहदा कोल दो एक दा है, किन्ने दा है जी दो एक का, ठीक है ना कि जेड़ा इनका फ्यूचर रेशो वा वह किन्ने का जी दो एक का, ठीक है ना, हुण इहदे विच असीं की करना है बेटा इनका गेनिंग रेशो कढ़ना, की कढ़ना है जी गेनिंग रेशो कढ़ना आ दोनों का किन्ना आ, ठीक है ना, तो वह बेटा थानू मैं दस दिता गेनिंग रेशो असीं किदां कढ़ना है जी, गेनिंग रेशो का फार्मूला थानू मैं दस्सिया है गेनिंग रेशो का फार्मूला हैगा आ न्यू रेशो माइनस ओल्ड रेशो, पहले नंबर से कढ़ना आपा क्या जी ए दा गेन कढ़ना ए दा न्यू किन्ना आ दो वटा तीन
माइनस ओल्ड कितना सगा पूरा ही लेना कट्ठिया का ही जो ओल्ड शेयर लेना दो का नहीं लेना किन्ना है जी तीन वटा छे बाकी सोलव कर देना एलसीएम कि आ गया छे दो चार माइनस तीन एक वटा छे और इस तरह जी बीस गेन आ जाना किन्ना है जी ए बीस गेन आ जाना है सारे को दो बटा तीन है ना एक बटा तीन माइनस दो बटा छे कि आ गया जी छे छे तीन डिवाइड किया दो आ गया माइनस दो जीरो बटा छे ठीक है ना सॉरी एक बटा तीन माइनस तीन उ जी ए कुछ नहीं आया जाने के कला सिर्फ ए का गेन आया ठीक ना जाने की जे थानू जेडे पार्टनर रह गए उन्होंने ओल्ड शेयर या न्यू शेयर दे देंगे तो बेटा तुम डायरेक्ट ही शेयर कट देना क्या जी कि ठीक है ना और ये अगे है साढ़े को ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल क्या जी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल ठीक है ना ये बेटा अकाउंटिंग ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल सिंपल है जी सिंपल जिदा उस अलग अलग एंट्रियां होंगे सी ना एडमिशन के पार्टनर रिटायर होया या कैश में लैके आया ज नहीं लैके आया ये सिंपल काम होंगे सीधा ही तुम क्या जी इको एंट्री पाई जाती है ठीक है ना वह देख लो जी की होनी है बेटा जिदा मतलब फॉर एग्जाम्पल मैं कह दिना कि ए बी सी ठीक है जी तीन पार्टनर से किन्ने जी थ्री टू वन का रेशो से ठीक है मान लो जी वह कहता बी हो गया रिटायर ठीक है किन्ना शेयर से दो बटा छे ठीक है जो कहता बी रिटायर होया ना जेडी साढ़े को फार्म की गुडविल सी ठीक है ओ बेटा सी साढ़े को बताली हजार फार्म की गुडविल कितनी सी जी बताली और रिटायरमेंट के हमेशा बेटा फार्म की गुडविल दिती होंगी ज्यादातर ठीक है ना बहुत घट चांस हो गए तो शेयर दिता होगा हमेशा कि गुडविल दिती होनी है जी फार्म की गुडविल ठीक है ना तो ये बेटा कुछ नहीं करना सब तो पहला तुसी गेनिंग रेशो कटनी है ठीक ना और जो बेटा इदा क्या हो ना ए बी सी का शेयर इन्ना सगा सिंपल इन गल कहती कि बी रिटायर हो गया बी का शेयर किन्ना दो बटा छे सगा और रिटायर हो गया और कुछ नहीं किया सिंपल इन्ना कहता कि वह बंदा रिटायर हो गया तो एक गल पहला देख लियो पहला मूँह जो सू पता होना चाहिए कि जी न्यू रेशो आ वह भी साड़ी आही आनी ए ते सी दी जिहड़ी हैगी आ किन्नी आ जी तीन एक दी ठीक ना और गेनिंग रेशो भी किन्नी आनी ए ते सी दी तीन एक जे मतलब इस तरह हो सिंपल इन्ना क्या हो शेयर जोड़ा सगा बी रिटायर हो गया बस और कुछ नहीं किया जेडे बाकी पार्टनर बच गए जो उन्होंने ओल्ड रेशो उ न्यू रेशो होना उन्होंने गेनिंग रेशो होना है ठीक है ना हूँ बेटा असं गुडविल की एंट्री की पानी कुछ नहीं बेटा जिन्हें गेन किया जिदा गेन किन्ना इतने किन्ने किया होना ए ते सी ने बी रिटायर हो गया सब तो पहले आप जो रिटायर होया शेयर ऑफ गुडविल कटना बी रिटायर होया ना तो आप एंट्री की पानी है जी पहला गल फार्म की गुडविल इन्नी है तुम की कर लेना जी बीज शेयर ऑफ गुडविल ठीक है किदा जानी है बेटा बी शेयर ऑफ गुडविल जिहड़ा साढ़े को बताली हजार वा उहदे हिस्से नाल गुणा कर देनी दो बटा छे सत्तू सी बताली किन्ना है जी चौदह हजार किन्ना जाना है जी चौदह हजार ठीक है और जो बेटा चौदह हजार आ गया उस तो बाद फिर असं आप एंट्री पा देनी क्या जी जिहड़ा पार्टनर रिटायर होया उन्हें सैक्रीफाइस किया क्रैडिट करना जिन्हें गेन किया उन्हें डेबिट करना गेन किन किया ए ते सी ने तो बेटा एंट्री आ जानी ये एज कैपिटल अकाउंट डेबिट उस तो बाद जी सीज कैपिटल अकाउंट डेबिट टू जिहड़ा रिटायर होया बीज कैपिटल अकाउंट की आ जाना जी एज कैपिटल अकाउंट डेबिट सीज कैपिटल अकाउंट डेबिट टू बीज कैपिटल अकाउंट बेटा जिहड़ा बी का शेयर कढ़िया किन्ना कढ़िया जी आप चौदह हजार ठीक है ना और असं की करना ए ते सी नू जिहड़ा ना गेनिंग रेशो आया ना किन्ने दा आया जी चार दा आया तीन एक दा आया सॉरी ठीक है ना तीन एक दे विच वंड के दे दो ठीक है ना जिहदा किन्ना आ जाना जी तीन चार एक दा तीन एक दा आया इहदा आ जाना हैगा ए चार तीआं बारह ठीक है जी किन्ने बजे दो ते पंजी चौका भी इहदा आ जाना पैंती सौ ठीक है
ਤੇ ਉਹਦਾ ਆ ਜਾਣਾ ਹੈਗਾ 10,500 ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਇਹ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਲੀ ਫਾਰਮ ਦੀ ਗੁੱਡ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਉਹ। ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਹੁਣ ਦੂਜਾ ਕੇਸ ਆ, ਠੀਕ ਨਾ, ਕਿ ਮੰਨ ਲਓ ਜੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਏ ਬੀ ਸੀ 3:2:1 ਦਾ ਰੇਸ਼ੋ ਆ, ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਰੇਸ਼ੋ ਆ ਜੀ 3:2:1 ਦਾ। ਠੀਕ ਆ, ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਮੰਨ ਲਓ ਜੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਏ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਏ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਰਿਟਾਇਰ, 3:6:6। ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਉਹ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਇਆ ਕਹਿੰਦਾ ਫਾਰਮ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗੁੱਡਵਿਲ ਸੀਗੀ ਉਹ ਤਾਂ ਸੀਗੀ ਮੰਨ ਲਓ ਬੇਟਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 24,000, ਕਿੰਨੀ ਸੀਗੀ ਜੀ 24,000। ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਗੁੱਡਵਿਲ ਅਪੀਅਰ ਇਨ ਬੁੱਕਸ ਵਿੱਚ ਸੀਗੀ ਉਹ ਸੀਗੀ ਜੀ 12,000, ਠੀਕ 12,000 ਮੰਨ ਲਓ 18,000 ਸੀਗੀ, ਉਹ ਕਿੰਨੀ ਸੀਗੀ ਜੀ 18,000। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਐਂਟਰੀਆਂ ਪਾਉਣੀਆਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਉਹੀ ਬੇਟਾ ਸਿੱਧਾ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਣ ਨੂੰ ਏ ਗਿਆ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਬੀ ਤੇ ਸੀ ਦਾ ਨਿਊ ਰੇਸ਼ੋ ਆ ਉਹ ਵੀ 2:1 ਦਾ ਹੋਣਾ ਆ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਗੇਨਿੰਗ ਰੇਸ਼ੋ ਆ ਉਹ ਵੀ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਹੋਣਾ 2:1 ਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਬੇਟਾ, ਜਿਹੜੀ ਗੁੱਡਵਿਲ ਤੁਹਾਡੀ ਬੁੱਕਸ ਵਿੱਚ ਅਪੀਅਰ ਆ, ਅਪੀਅਰ ਇਨ ਕਾਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜੀ ਬੁੱਕਸ ਵਿੱਚ ਆ, ਠੀਕ ਨਾ, ਉਹਦਾ ਸਿੰਪਲ ਜੇ ਗੱਲ ਆ, ਉਹਦਾ ਕੀ ਹੈ ਜੀ ਉਹਦਾ ਸਿੱਧੀ ਐਂਟਰੀ ਪੈਣੀ, ਕੀ ਐਂਟਰੀ ਪੈਣੀ ਹੈ ਜੀ ਪਾਰਨ ਓਲਡ ਪਾਰਨਸ ਕੈਪੀਟਲ ਕੌਨ ਡੈਬਿਟ, ਜਿਹੜੀ ਮਤਲਬ ਕਿ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਐਂਟਰੀ ਕਿਹੜੀ ਪਾਉਣ ਲੱਗਾ ਮੈਂ ਗੁੱਡਵਿਲ ਇਨ ਬੁੱਕਸ, ਜਿਹੜੀ ਬੁੱਕਸ ਵਿੱਚ ਆ ਕਿੰਨੀ ਆ ਜੀ 18,000। ਠੀਕ ਨਾ, ਜਿਹੜੀ ਬੁੱਕਸ ਵਾਲੀ ਉਹਦੇ ਸਿੰਪਲ ਐਂਟਰੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰੀਦਾ ਹੈ ਜੀ ਰਿਟਰਨ ਆਫ ਕਰੀਦਾ, ਕਾਹਦੇ ਵਿੱਚ ਓਲਡ ਰੇਸ਼ੋ, ਕੀ ਲਿਖ ਕੇ ਜੀ ਓਲਡ ਪਾਰਨਸ ਕੈਪੀਟਲ ਕੌਨ ਡੈਬਿਟ ਇਜ਼ ਕੈਪੀਟਲ ਕੌਨ ਡੈਬਿਟ ਬੀਜ ਕੈਪੀਟਲ ਕੌਨ ਡੈਬਿਟ ਸੀਜ ਕੈਪੀਟਲ ਕੌਨ ਡੈਬਿਟ ਟੂ ਗੁੱਡਵਿਲ ਅਕਾਊਂਟ, ਕਿਆ ਜੀ ਟੂ ਗੁੱਡਵਿਲ ਅਕਾਊਂਟ, ਜਿੰਨੀ ਗੁੱਡਵਿਲ ਹੈਗੀ ਆ ਬੁੱਕਸ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੀ ਸੀਗੀ 18,000 ਸੀਗੀ ਬੇਟਾ, 18,000 ਨੂੰ ਓਲਡ ਰੇਸ਼ੋ ਬਣਦਾ ਨਾ, ਕਿੰਨਾ ਜਾਣਾ ਜੀ 9,000, 6,000 ਤੇ ਕਿੰਨੀ ਜੀ 3,000। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਔਰ ਬੇਟਾ ਜਿਹੜੀ ਫਾਰਮ ਦੀ ਗੁੱਡਵਿਲ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਕਿਹਾ ਜੀ ਫਾਰਮ ਦੀ ਗੁੱਡਵਿਲ ਆ ਕਿੰਨੀ ਹੈ ਜੀ ਇਹ ਸੀਗੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 24,000, ਉਹਦੀ ਜਿੱਦਾਂ ਐਂਟਰੀ ਪਾਉਣੀ ਹੈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਲਿਖ ਲੈਣਾ ਉਹੀ ਕੀ ਹੈ ਜੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਫਾਰਮ ਦੀ ਗੁੱਡਵਿਲ ਹੈ ਨਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਇਆ ਕੌਣ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਇਆ ਇਹ ਹੋਇਆ, ਪਹਿਲਾਂ ਕੱਢ ਦਿਓ ਇਜ਼ ਸ਼ੇਅਰ ਆਫ ਗੁੱਡਵਿਲ ਕਿੰਨੀ ਹੈ ਜੀ 24,000 ਆ, ਉਹਦਾ ਸ਼ੇਅਰ ਕਿੰਨਾ ਸੀਗਾ 3/6, ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ ਜੀ 12,000 ਆ ਗਿਆ, ਕਿੰਨਾ ਆ ਗਿਆ ਜੀ 12,000, ਬਸ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀ ਆ ਜੀ ਬੇਟਾ, ਜਿਹਨੇ ਗੇਨ ਕੀਤਾ ਗੇਨ ਉਹੀ ਕੀਤਾ ਬੀ ਤੇ ਸੀ ਨੇ, ਤਾਂ ਐਂਟਰੀ ਕੀ ਆ ਜਾਣੀ ਹੈ ਜੀ ਬੀਜ਼ ਕੈਪੀਟਲ ਅਕਾਊਂਟ ਡੈਬਿਟ ਸੀਜ਼ ਕੈਪੀਟਲ ਅਕਾਊਂਟ ਡੈਬਿਟ ਟੂ ਏਜ਼ ਕੈਪੀਟਲ ਅਕਾਊਂਟ। ਠੀਕ ਹੈ, ਏ ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਹੈ ਬੇਟਾ, ਏ ਦਾ ਹੈਗਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 12,000, ਕਿੰਨਾ ਹੈ ਜੀ 12,000 ਆ, ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਦ ਵਿੱਚ ਵੰਡ ਦੇਣਾ ਹੈ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰੇਸ਼ੋ ਹੈਗਾ ਗੇਨਿੰਗ 2:1 ਦਾ ਆ, ਮਤਲਬ 8,000 ਤੇ 4,000, ਕਿੰਨਾ ਜੀ 8,000 ਤੇ 4,000 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨੂੰ ਵੰਡ ਦੇਣਾ। ਠੀਕ ਨਾ, ਹੁਣ ਬੇਟਾ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਾਲ ਹੈ ਨਾ, ਆਹ ਦੇਖ ਲਓ ਆਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਾਲ ਹੈਗੇ ਆ ਰੇਸ਼ੋ ਵਾਲੇ ਹੈਗੇ ਆ ਸਵਾਲ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੀ ਆਹ ਅਕਾਊਂਟਿੰਗ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਆਫ ਗੁੱਡਵਿਲ ਵਾਲੇ ਸਵਾਲ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਬੇਟਾ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਲੈਣੇ ਆ ਸਵਾਲ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਹੜੇ ਆਹ ਵਾਲੇ ਆ ਇਹ ਤੱਕ ਰਿਵੈਲਿਊਏਸ਼ਨ ਆਫ ਐਸਟ ਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੇਟਾ ਰਿਵੈਲਿਊ ਆਫ ਐਸਟ ਅਤੇ ਲਿਬੈਲਟੀ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੱਡੇ ਕੁਐਸਚਨ ਕਰਾਉਣੇ ਕੱਲ੍ਹ ਤੋਂ ਜੀ, ਠੀਕ ਨਾ, ਇਹ ਵਾਲੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕੁਐਸਚਨ ਕਰ ਲਿਓ ਬੇਟਾ, ਜੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਬੇਟਾ ਨਾਲ ਫੋਟੋ ਵੀ ਭੇਜ ਦਿਓ ਮੇਰੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਬਸ ਬੇਟਾ ਇਹ ਤਾਂ ਬੜਾ ਵੱਡੇ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈਗੇ, ਇਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 2 ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਬਾਕੀ ਹੋਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਸਾਡੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਓਕੇ ਥੈਂਕਸ ਬੇਟਾ, ਕਰ ਲਿਓ ਰੇਸ਼ੋ ਵਾਲੇ ਸਵਾਲ ਕਰ ਲਿਓ, ਮੈਂ ਲਗਭਗ ਹਰੇਕ ਸਵਾਲ ਉੱਧਰ ਲੈ ਲਿਆ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੀ ਬੁੱਕ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ, ਜੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਓ, ਠੀਕ ਆ, ਓਕੇ ਥੈਂਕਸ ਬੇਟਾ।